आज हम हमारी कॉलेज में सिमुलेशन जिसे मेट्रोडेशन क्लास बोलते हैं, वो क्लास 5 से 6 मिनट पढ़ाने को होती है। वो 5 6 मिनट में मेरा दोस्त ललित कुमार, उसकी ये डायरी है जो वो कॉलेज में से हमको दी गई थी। इसमें 5 5 मिनट के अपन टॉपिक पढ़ाते हैं, उसके बारे में पूरा वर्णन मिलता है। मेरा दोस्त ललित कुमार ये अपना भारत के संविधान का पूरा टॉपिक पढ़ा रहा था। उस टॉपिक के अंदर इसने बच्चों से क्वेश्चन किया कि भारत के निर्माता कौन है। तो बच्चों ने बताया कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दूसरा क्वेश्चन किया कि प्रारूप समिति किस के अध्यक्ष कौन थे। तो बोला कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बच्चों ने बोला। और जहाँ पे टीचर जो अपने गलतियां निकालने वाला वहां पे बैठता है, उस टीचर ने बोला कि ये कि नहीं है कि जो भारत का संविधान तैयार किया था वो BN राव ने किया था, और अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे ओनली, तो उन्होंने देख रेख में पूरा कार्य किया गया था। जब मैं वहां से कॉलेज के इंचार्ज के पास में गया तो कॉलेज के इंचार्ज ने भी यही बोला कि यह जो सर ने बोला है वो सत्य बात है कि भीमराव अंबेडकर ने संविधान नहीं लिखा। दूसरी की जो BN राव की बात है वो ओनली उसके मतलब सारा काम BN राव ने किया था, टाइपिंग का है जो भी कुछ भी सारा काम था वो BN राव ने किया था। और बोला कि अगर ज्यादा मेरे से बात की या ज्यादा कोशिश की स्मार्ट बनने की तो तेरे को और तेरे साथी को कॉलेज से निकाल दिया जाएगा। मुझे और बात होता है।